मैं इस दुनिया का राजा हूँ, मैं तो पापा हूँ, पापा इस दुनिया का पापा। तो बेटे मेरा नाम नहीं सुना है क्या? मैं चाइनीज एयरक्राफ्ट हूँ, चाइनीज। तेरे नाम का कुत्ता पालूं साले। वो बेटे तो चल देखते हैं किसमें कितना दम। हाँ आज देख ही लेते हैं। मैं हूँ इंडिया से, तो इंडिया वाले दबा के लाइक एंड सब्सक्राइब करें, क्योंकि आज चाइनीज माल को उसकी औकात दिखानी है। वो बेटे आज तो मैं तेरी औकात दिखाऊंगा, क्योंकि मैं चाइना का माल हूँ। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। वो बेटे मेरा इंजन 22,000 सीसी का होता है, जो 1200 HP का पावर देता है। और तेरा बोला था ना बेटे, बाप से पंगा नहीं। मेरा इंजन 30,000 सीसी का होता है, जो 1500 HP का पावर देता है। अच्छा बेटे मेरी प्राइस 80 करोड़। और तेरा? वो बेटे मेरी प्राइस तेरी औकात से बाहर है, क्योंकि मेरी प्राइस 125 करोड़। जो भी हो, लड़ाई हुई तो मैं ही जीतूंगा। चड्ढा समझाओ इसे, ऐसे खिलौने बाजार में बहुत बिकते हैं।